हेलो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मेरी मशीन अभी बिल्कुल हाई स्पीड पे स्पिन कर रही है कपड़ों को, जो कि ये अभी मैं आपको पास से दिखाती हूँ 1400 आरपीएम है। और ये स्पिन का आइकन जो है वो ब्लिंक कर रहा है। मुझसे काफ़ी लोगों ने पूछा कि मशीन वाइब्रेट क्यों करती है जब ये फुल स्पीड पे होती है, बट मैं देख रही हूँ, मैं एक्सपीरियंस कर रही हूँ कि मेरी मशीन बिल्कुल भी वाइब्रेट नहीं कर रही है। ये बिल्कुल स्टिल है, आप देख सकते हो। इसमें नॉइज़ भी काफ़ी कम है और ये अभी अपने सबसे मैक्सिमम स्पीड पे है। आपको इस मशीन का फुल रिव्यू और डेमो देखना है तो आप मेरे चैनल पे विज़िट कर सकते हैं।